सभी को नमस्कार। मैं हूँ कल्पना, योग आचार्य। 4 ब्रीदिंग एक्सरसाइज, सर्दी जुकाम को ठीक करने का सरल उपाय। यह उपाय हम दायना नासिका से ही करेंगे। दायना नासिका से क्यों ये ब्रीदिंग एक्सरसाइज करना है? क्योंकि शिव सर्वोदय नामक योग ग्रंथ में दायना नासिका में जब श्वास प्रश्वास की क्रिया चलता है तब हम उसे कहते हैं मेरा सूर्य स्वर चल रहा है, और जब हमारा बाया नासिका से श्वास प्रश्वास चलता है तब हम उसे कहते हैं मेरा चंद्र स्वर चल रहा है। सूर्य एवं चंद्र अगर तापमान में इसको देखी जाती है तो सूर्य नो डाउट गर्म होती है और चंद्र नो डाउट ठंडा होती है। इधर सर्दी एवं जुकाम ये जो बीमारी है ये ठंडा प्रकृति का है। ठंडा प्रकृति का बीमारी को ठीक करने के लिए गर्म प्रकृति का उपाय करना चाहिए। इसीलिए दायना नासिका में सूर्य स्वर की आवागमन होती है, अर्थात गर्म स्वर होती है। इसीलिए सर्दी जुकाम को ठीक करने के लिए दायना नासिका में ये ब्रीदिंग एक्सरसाइज हमें करना है। तो हमें कैसे पता लगेगा जो हमारा दायना नासिका चल रहा है? एक नेचुरल नियम है जो आप बाया नासिका को अनामिका से बंद करें, दायना नासिका से लंबा गहरा श्वास भरे और छोड़े। चेक करने के लिए 5-6 बार लंबा गहरा श्वास भरे एवं छोड़े। ठीक उसी प्रकार दायना नासिका को बंद करें, लंबा गहरा श्वास भरे एवं छोड़े। इस प्रकार करने के बाद स्वतः ही आपको पता लग जाएगा जे मेरा दायना नासिका से मैं फ्री होकर श्वास प्रश्वास ले पा रहा हूँ, परंतु मेरा बाया नासिका बुझा बुझा है। तब आपको समझ लेना है जो आपका बाया नासिका बंद है, दायना नासिका चल रहा है, अर्थात आपका सूर्य स्वर चल रहा है। ठीक उसी प्रकार बाया नासिका में भी आपको चेक करना है। आप कहा जाता है जे इस ब्रीदिंग एक्सरसाइज में केवल जब आपका दायना नासिका चलेगा तब आपको ये ब्रीदिंग एक्सरसाइज करना है। ठीक है। अब नेचुरली आप इस प्रकार चेक करके अगर आपका दायना नासिका उस समय चल रहा है तो आपके लिए बहुत अच्छा हो जाएगा वो प्राणायाम करने के लिए। और अगर आपका वो नासिका नहीं चल रहा है तो आपको विकल्प रास्ता अपनानी है। विकल्प रास्ता में क्या होते हैं? पिछला वीडियो में हमने दिया था जे बायां कारबोट लेटना। ठीक है, चलिए कैसे लेट के दायना नासिका खोला जाता है 30 सेकंड से लेकर 2 मिनट के अंदर। किसी किसी का थोड़ा ज़्यादा टाइम होता है। जब आप बायां कारबोट लेटेंगे तब थोड़ी देर के बाद आप नासिका उसी प्रकार चेक कर लीजिए। जब आपका दायना नासिका खुल जाएगा उठ के बैठ कर फिर आप ये चारों एक्सरसाइज करेंगे। ठीक है, तो बाया कारबोट लेटना है। ठीक है, तो बाया कारबोट आपको पता है कैसे लेटना है? बायां हाथ की ओर आपको इस प्रकार लेटना है। तो आप 30 सेकंड से लेकर 2 मिनट तक, किसी किसी का अधिक समय लगता है, लेटे रहिए। फिर उसके बाद नासिका चेक कीजिए। जब आप नासिका चेक करके आपको पता लग गया है जब मेरा बाया नासिका बुझा बुझा दायना खुल गया है तो मुझे अभी बैठ के ये प्राणायाम करना है। ठीक है, फिर उठ के बैठ जाए। मेरा जैसा अभी मेरा दायना नासिका खुला हुआ है। ठीक है, तो उसी प्रकार आपको चेक करनी है। तो आपको कोई भी एक स्थिति में बैठना है। बैठने के बाद आपको इस प्राणायाम ब्रीदिंग एक्सरसाइज को करना है। और जो ऑफिस में है वो कुर्सी में बैठ के भी कर सकते हैं, कोई बिस्तर में भी बैठ कर सकते हैं, जैसा आपका सहूलियत हो। ठीक है, लेकिन जो ऑफिस में कार्यरत है, कुर्सी पे बैठ के काम करने वाला है, वो तो लेट नहीं सकेंगे। तो आप दिन भर 3-4 बार चेक कर लीजिए कब आपका दायना नासिका चल रहा है। ठीक उसी क्षण में आप इस चारों ब्रीदिंग एक्सरसाइज को कीजिए। देखेंगे तत्क्षणात आपको सर्दी जुकाम से राहत मिलेगी। और 5-6 दिन तक करते रहिए तो आपको आराम मिलेगी। अब सर्दी जुकाम क्यों होता है? सर्दी जुकाम ऋतु परिवर्तन होने से, आजकल जैसे ठंडा भी होने लगा, नहाने के बाद थोड़ा सर्दी जुकाम फीलिंग होने लगता है। धूल मिट्टी से होते, गरम गरम खाना खाने के बाद तुरंत अगर ठंडा पानी पी लिया जाता है तब सर्दी जुकाम होती है। इसके अलावा
धूल मिट्टी के कारण, ठंडा ठंडा हवा के कारण, ठंडा पानी के कारण सर्दी जुकाम होते हैं, जिसके कारण ये फोरहेड में कफ जम जाता है, ललाट दर्द होने लगता है, नासिका पैसेज में कफ इतना जम जाते हैं जो श्वास प्रश्वास लेने में दिक्कत होती है, आंखों से पानी आने लगते हैं, गले में बलगम जमने लगता है, फेफड़े में बलगम जम जाता है, श्वास प्रश्वास लेते समय सरसराहट आवाज़ होती है। जब ये चारों ब्रीदिंग एक्सरसाइज करेंगे आपको आराम मिलेगा। मैं इसलिए कॉन्फिडेंस के साथ बता रही हूँ क्योंकि पिछला 42 साल से मैं इसके अभ्यासरत हूँ। फिलहाल मेरा 53 साल उम्र है और शिव सर्वोदय एवं प्राणायाम को समझते, माने स्वर विज्ञान एवं प्राणायाम को समझते हुए इस ब्रीदिंग एक्सरसाइज को डिजाइन करके हम अपने लाइफ में भी इसको प्रयोग किया, हमें लाभ मिला। तब हमें हिम्मत हुआ आप तक पहुंचाने की, ताकि आपको भी लाभ मिले। चलिए शुरू करते हैं 4 ब्रीदिंग एक्सरसाइज। ठीक है, पहला एक्सरसाइज होगी सूर्य स्वर से डीप ब्रीदिंग, दूसरा होगी सूर्य भेदी प्राणायाम जिसमें कुंभक नहीं होगी, तीसरा होगी भस्त्रिका केवल दायना नासिका में, चौथा होगी कपालभाति जो शुद्धि क्रिया के अंतर्गत होते हैं, लेकिन एक ब्रीदिंग एक्सरसाइज है जो दायना नासिका में ही किया जाएगा। ठीक है, चलिए शुरू करते पहला एक्सरसाइज। अनामिका अंगुली से बायां नासिका बंद करें पूरी तरीके से और दूसरी हाथ को घुटने पर स्थित करें ज्ञान मुद्रा अथवा गोद पे अंजलि मुद्रा में। ठीक है, तो लंबा गहरा जब श्वास भरेंगे पेट साथ साथ फुलाएंगे, लंबा गहरा श्वास छोड़ेंगे तो साथ साथ पेट भी पिचकाएंगे। इसी प्रकार 10 से 20 बार करने की प्रयत्न करें। लेट्स स्टार्ट। रिलैक्स, इसी प्रकार आप 10 से 20 बार करेंगे। दूसरी एक्सरसाइज जो है वो है सूर्यभेदी प्राणायाम, परंतु इसमें कुंभक नहीं करेंगे। एज इट इज आप बायां नासिका को बंद करें, लंबा गहरा श्वास भरे, छोड़े पहले, दाहिना नासिका से श्वास भरे, पेट फुलाए, अब दाहिना नासिका को बंद करें, बायां नासिका से धीरे धीरे श्वास को छोड़े। एक बार, अर्थात बायां नासिका बंद करेंगे, दाहिना नासिका से श्वास को भरेंगे, दाहिना नासिका बंद करके बायां नासिका से छोड़ देंगे। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। सूर्यभेदी प्राणायाम, कुंभक नहीं करना है इसमें। ठीक है, रेडी। बायां नासिका बंद करें, श्वास भरे, पेट फुलाए, दाहिना नासिका अंगूठा से बंद करें, बायां नासिका से श्वास छोड़े, पुनः बायां नासिका बंद करें, दाहिना नासिका से श्वास भरे, दाहिना नासिका बंद करें, बायां नासिका से छोड़े, पुनः बायां नासिका बंद करें, दाहिना नासिका से श्वास भरे, दाहिना नासिका बंद करें, बायां नासिका से छोड़े। इसी प्रकार ये बिना कुंभक की सूर्यभेदी प्राणायाम वाला ब्रीदिंग एक्सरसाइज करेंगे। नेक्स्ट एक्सरसाइज है सूर्य भस्त्रिका। सूर्य भस्त्रिका करते समय श्वास लेते समय आवाज होगी, छोड़ते समय भी आवाज होगी। ठीक है, प्रत्येक बार में 10 से 15 बार श्वास प्रश्वास की क्रिया कीजिए और 5 सेकंड 10 सेकंड रेस्ट लीजिए। फिर से इसको एक राउंड बोलेंगे, फिर से और एक राउंड और एक राउंड, ऐसा 2 से 4 राउंड आप कर सकते हैं। ठीक है, तो बायां नासिका पुनः बंद करें, दाहिना नासिका से तेजी से श्वास भरना है और छोड़ना है, इस प्रकार।
लंबा गहरा श्वास भरे, छोड़े, फिर से एक बार करें। बायां नासिका बंद करें, रिलैक्स। अब थोड़ा सा इसको तीव्रता के साथ करनी है, ठीक है। पुनः बायां नासिका बंद करें, स्टार्ट। रिलैक्स, लंबा गहरा श्वास भरे, छोड़े। इसी प्रकार अब हम कपालभाति, जो शुद्धि क्रिया का अंग है, लेकिन वो ब्रीदिंग एक्सरसाइज है। कपाल माने ललाट। कपालभाति करने से ललाट में जो कफ जमता है, नासिका पैसेज में जो कफ जमता है, जिसके कारण आंखों से पानी आता है, तो उस प्रॉब्लम को ठीक करते हैं। तो मोस्टली हम लोग नॉर्मल स्थिति में दोनों नासिका से भस्त्रिका करते हैं और कपालभाति करते हैं, लेकिन जेहेतु सर्दी जुकाम है, इसीलिए दाहिना नासिका में ही हमें करनी है, ताकि तत्काल हमें आराम मिले। तो बायां नासिका पुनः बंद करें, और इसके समय भस्त्रिका में जब हम छोड़ते एवं लेते समय आवाज करनी थी, इसमें केवल छोड़ते समय आवाज करनी है, लेते समय आवाज नहीं करनी है, ठीक है। और बाकी जो राउंड उसी प्रकार भस्त्रिका की तरह करनी है। बायां नासिका बंद करें, कमर गर्दन सीधी, बिना आवाज की श्वास भरे, आवाज के साथ धोखने की आवाज की तरह छोड़े। रिलैक्स, लंबा गहरा श्वास भरे एवं छोड़े। 10-15 सेकेंड रेस्ट करेंगे, फिर से करेंगे। लंबा गहरा श्वास भरे, छोड़े, रेस्ट टाइम, रिलैक्स। जब भी आप भस्त्रिका एवं कपालभाति करेंगे, जब उसको एंड करेंगे, लंबा गहरा श्वास छोड़ते हुए एंड करेंगे। तो इसी प्रकार आप अगर इस 4 प्रकार की ब्रीदिंग एक्सरसाइज करेंगे, तो आपको तुरंत सर्दी जुकाम से राहत मिलेगी। और 3-4 दिन करेंगे तो आपका सिर दर्द, आँखों से पानी आना, नासिका पैसेज जो बंद हो गया था कफ से, ये सब ठीक हो जाएगा। अर्थात आपका सिर दर्द ठीक हो जाएगी, आँखों से पानी आना बंद हो जाएगा, नासिका पैसेज खुल जाएगा, श्वास प्रश्वास लेने में सुविधा हो जाएगी, आपके गले में जो कफ है उसको भी गला देगा, और फेफड़े में श्वास प्रश्वास लेते समय जो सरसराहट आवाज़ हो रही थी, वो भी ठीक हो जाएगा। नमस्कार।